हाय दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं ओप्पो फ़ोन में आवाज़ नहीं आ रहा है तो कैसे सही करेंगे। तो इसके लिए फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है और अब सबसे ऊपर सर्च का ऑप्शन मिलेगा। इस ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ पर लिखना है रीसेट। तो जैसे ही रीसेट लिखेंगे तो यहाँ पर रीसेट ऑल सेटिंग्स का ऑप्शन आ जाएगा। इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे अब यहाँ पर आ जाएंगे तो यहाँ पर रीसेट ऑल सेटिंग्स का ऑप्शन है। इसी ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने से क्या होगा, फ़ोन की पूरी सेटिंग रीसेट हो जाएगी, नेटवर्क सेटिंग भी रीसेट हो जाएगी। इससे फ़ोन का कुछ भी डिलीट नहीं होगा, जैसे कि फ़ोटो, वीडियो, कॉन्टैक्ट नंबर, कोई भी डाटा डिलीट नहीं होगा और जो भी प्रॉब्लम रहेगी वो सही हो जाएगी। तो इस ऑप्शन पर क्लिक करना है और लॉक स्क्रीन का जो पैटर्न या पासवर्ड रहेगा उसे डालकर रीसेट कर देना है। तो इतना हम कर लेते हैं। फिर बैक आना है होम स्क्रीन पर और अब अपने फ़ोन को रीस्टार्ट करना है। कैसे रीस्टार्ट करेंगे, तो देखिए जो फ़ोन का पावर बटन है जिससे मोबाइल लॉक करते हैं, इस बटन को कुछ सेकंड तक दबाकर रखना है। तो यहाँ पर ऑप्शन आएगा रीस्टार्ट का, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है और जैसे ही फिर से क्लिक कर देंगे तो फ़ोन अपने आप ही स्विच ऑफ होकर स्विच ऑन हो जाएगा। इससे कुछ भी डिलीट नहीं होगा और जो भी प्रॉब्लम रहेगी वो सही हो जाएगी। तो गाइस इतना करने के बाद अगर आपके फ़ोन में अपडेट आता है, जो सेटिंग से आप अपडेट करते हैं, तो आप एक बार चेक कर लेना। फ़ोन में अगर अपडेट आया रहेगा तो अपडेट कर लेना, फिर आपके फ़ोन में कभी भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, आपके फ़ोन में साउंड आने लगेगा। तो उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए। थैंक यू।